तो क्या होगा कि जब टेबल फैन के ऊपर अनार को रख के दोनों को एक साथ चलाया जाए। तो ऐसा ही शानदार एक्सपेरिमेंट किया है हमारे प्यारे मिस्टर इंडियन हैकर ने। तो मिस्टर इंडियन हैकर ने पहले तो अनार को अच्छी तरीके से टेबल फैन के अंदर लगा दिया है। तो जब तीनों अनारों को एक साथ चलाया गया और बाद में जब टेबल फैन को भी शुरू कर दिया तब का नजारा शानदार था। तो ऐसा लग रहा था कि डॉक्टर स्ट्रेंज कोई पोर्टल खोल रहे हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन को दबाइएगा और मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।